बगबान सोचनी लगे और भगबान का भोजन क्या है बगबान सदयो एहंकार कोई अपने भगतों के हरदय में अगर जरा साभी एहंकार देखते हैं तो भगबान उसी को ग्रहन करते हैं आज कल होता क्या है बहिया दावा लोग मंदिर जाते हैं और मंदिर में प्रसाद चढ़ाते हैं एक अगले दो भगबान में भाव न हो तो भावना भेकार है और भावना में थोड़ा सभाव आजा है तो भाव से बेडा अभिए कि जैसे देखा देुषी नारत के इतना दुरह माहा सी चल भाकपन ने क्या किया माया को बुलाया पर माया को बुला करकी कहा कि जाओ रास्ते में एक बहुत सुन्दर सा नगर बनाओ जिसमें एक राजा हो जिनके एक बिटिया हो बहुत सारी प्रजा हो राज का बिस्तार हो जो बिटिया हो वो बहुत सुन्दर हो माया ने वही काम किया बड़ा सुन्दर सा राच बनाया जिसमें सील निधिनाम की राजा थे बहुत ही प्रजा है उनकी एक बीटिया है बिस्समोहिनी बड़ी सुन्दर है कितनी सुन्दर अरे देखन में जाप्या दीला दे यरे हितना कावी बगी सुभा कही आई जाई दी कित देखना में जाप्या नी लगे रे परामें जाप्या तकी सुभा कही आई जाई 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 जाँनाती जामाते आई भोयले मिरे भोईया जाँनाती जामाते आई भोयले मिरे नाँदा आपो पुखणा चात्रसा पाना जी जो बिटिया है वो बहुत ही सुन्दर है भी या इधर तब तक हुआ क्या महाराज जो सील निदी है बिटिया का सुयंबर कर रहे है और जब सुयंबर हो रहा है देव उसी नारत बाबा उसी रास्ते से निकले और जैसे उसी रास्ते से निकले उसी समय महाराज ने बुलाया और कहा हमारी बिटिया की आस्तरेखा देख करके आप ही बताओ कि उसकी आस्तरेखा में क्या लिखा हुआ है देवरुसी नारद बाबा कहने लगे बुलाओ बिटिया को जैसे बिटिया को बुलाया गया देवरुसी नारद बाबा ने देखा देखी रूप मने विरक्ती भी सारी और बड़ी बार लगी रहे निहार बहुत देर तक बिटिया की तरफ देखते रहे इतनी सुन्दर थी जैसे देखते रहे तो महराज सील निधी जो है वो कहने लगे अरे चेहरे की तरफ ना देखो हस तरीका देखर के बताओ क्या लिखा हुआ है एक तो सुन्दर और दूसरे जैसे हाथ पकड़ाया जैसे हाथ पकड़ाया तो हुआ क्या भीया कि ना रदने पकड़ो हाँ धरे तब अपूते गई चकला कि आस तरफ ना पड़ाया जी अरा उल्चो, उल्चो हाल रे आ उल्टो उल्टो हा लरे सब बात रहे बतागी महराज की लच्चन सबही दे खुलाए जोई बरही बरखोई होई आगो रहे वथा औरी हम जोनी औरी गुयानी चलियो तो कपानिया सुम जहरा बेवफाते अमा सुम जहरा बूली जाने की काबिल नहीं है बेवफाते रबातों जहरा बूली जाने की काबिल नहीं है लेकिन दिल लगाने के काबिल नहीं है लेकिन दिल लगाने के काबिल नहीं तुम मतों भोड़े भाज हो बाता दल ले उले जात ये हो तुम मतों लेकिन दिल लेकिन दल लेकिन दो जात ये हो तुम मतों कर दो कर दो मैंने पूचा कि कल सब कहा थे पहले सर्माएं फिर हंद्री क्या बोले मैंने पूचा कि कल सब कहा थे पहले सर्माएं फिर हंद्री क्या बोले आप ओ बात क्यों पूचती हो जो बताने के काविल नहीं आप ओ बात क्यों पूचते हो जो बताने के काविल नहीं जो साउंड के पास विया करें थोड़ा साइड में हो जाओ तुम तो ठेहरे पर देती तुम तो ठेहरे पर देती क्या थी क्या निवामों के तुम तो ठेहरे पर देती क्या निवामों के घंप केरे परिदेटी साथी क्या आपए दुम्धो ने मारिदे की साथी क्या आपए के तुवे पहली तुवे पहली नारी ये धरी को लॉटी दाऊ जब कहां पेवभावुन को अंकर जुल्व की चरण बल्दा के बोले लेकिन लौट करके नहीं आए। उदर से उद्धु को बेजा कि जा गोपिकाओं को समझा दे ना। आज उद्धु को समझाने के लिए लेकिन गोपिकाओं उल्टा उद्धु को समझाने लगी और कहने लगी क्या। और यह हमारे भीया सौरग पाल मदार्पर के तरफ शेक्स दोएक मंद्रा भगवान की शड़ो में भगबान से अस्तुरबाइद की काम नहीं कि है श्याम को समुझाना उन्हे साथ भी ले तियाना ए श्याम को सब जाना, मुझे साथ दिले कि जाना, ए आंदू का जीने जाना, उधो या ते रखोंगे, या भूले जाओंगे, उधो या ते रखोंगे, या भूले जाओंगे ए श्याम को समधाना, मुझे साथ दिले कि जाना, ए श्याम को समधाना, मुझे साथ दिले कि जाना, ये आच्चु का गिर जाना उरो याने लखोगे या भूल जाओगे उदा याने लखोगे या भूल जाओगे सम्मों तकी होंगे ये दो लोग जाले परकते निशी दिने नामाई जलती जाती देखी देपाती सेवसे पिछुड़े है निन दख़ी आती आवईन पानी दाना ये श्याम का कोहराना आवईन पानी दाना ये श्याम का कोहराना तुख तर्द कायप जाना उदाया भूल जाओगे उद्धो यार नमखे दे ना भूल जाओगे और उद्धो बन मन धने तब उनके है वारी पूद्धो हात कहों कि में की लिहारी तुख तहाती मारी खब लिया सब हुकिया दिकलेश्या माव मदिया मुझे रोताई जमाना यू चिल्वा घळक जाना मुझे दे रोताई जमाना यू चिल्वा घळक जाना हर वक्ष का घवनाना भूदो जाओगे कि भूल जाओगे मुदो याद रखोगे कि भूल जाओगे और हम जाते हैं क्यों जाना काली को बड़ी काले कथिया जई दिरा है तई सकीनी में तया तोरी होके में क्या पाई धोगा की ना है हमरे दग सदाई जगतंबा को माना दिला उनक्पे है दिवाना जगतंबा को माना दिला उनक्पे है दिवाना ए प्रेम का नजराना उधो याद रखोगे की भूल जाओगे पुल सचे दरवारे की आज के आनन्द की आज़िए